काला काला चश्मा तुझ पे फिदा तेरे लिए सबको मैं आज दिल भर छोड़ के आई रस्मों के कसमों के सारे बंधन तोड़ के ये दिल तेरे लिए ही मचलता है तुमसे मिलने को दिल करता है जितनी उम्र है 17 साल उम्र है पवन न्यूज हो सही बका अरे पहले बताई बता नो सुनता नि शादी तोहर सेट भइल का हो हाँ हो लगता कि भेट अब ना होई का हो ना तेरे सूट करे सारे रे कलर बावली तेरे आके सारी छोरी से बलर अरे पैसा 1000 2000 20 2020 समय खराब है भैया करंट दोनों मारे से करंट मैंने दिल में लगा ली तेरी फोटो। अगर तुम उसके साथ खुश हो तो खुश रहो, हमें भी मिल जाएगा कोई टूट के चाहने वाला, हमें भी मिल जाएगा कोई टूट के चाहने वाला। अब पूरा का पूरा शहर बेवफा तो नहीं हो सकता। सुनो, अगर मेरी आंखों में आंसू आ गए तो तुम क्या करोगे? मैं उन्हें जमीन पे गिरने से पहले अपने हाथों में ले लूंगा। और भाई कभी उसको 10 लग गए तो भी हेलो पापा। हाँ बेटा। अरे मैं भाग के शादी करूं या फिर शादी करके भागूं? अब फटी चप्पल से मारूं या चप्पल फटने तक मारूं? कि तोहरा ओढ़नी से हंसनी लगाई बहो बारात गाँव के मोहल्ले से जाई कि तोहरा बेबी तुम मेरे प्यार में क्या कर सकते हो? 2 बच्चे। बेटा सुन, एटीट्यूड दिखाना बच्चों का काम है, हम लोगों को सीधा उनकी औकात दिखाते हैं। तेरा बाप आया। यार आई लव यू। ऐसे तो सब प्रपोज करते हैं, कुछ नया तरीका दिखाओ। मेरे बच्चों की माँ बनोगी? कभी प्यार से